साउंड बार्स के लिए ना बहुत बुरा सपना है, बहुत बुरा। क्या है रिजल्ट, कर लेते हैं बात फिर। लव यू वोट, तुमने मेरे कान बचा लिए भाई, भेजा खराब कर दिया इसने। हेलो दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हैं जॉनी टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और गाइस, आज हम साउंड टेस्ट कंपेयर करने वाले हैं Zebronics 900 5.1 बजट किंग का नाम है गोवो 970, जो कि डॉल्बी सपोर्ट करता है। 20 से 25 हजार के 5.1 है, उन सबको आराम से ये बीट कर देता है। क्या ये Zebronics 900 को डिफीट कर पाएगा भाई? ये तो हमें आगे वीडियो में पता लगेगा। तो क्या करना है हमें? पहले तो भाई चैनल को सब्सक्राइब, ठीक है, वीडियो को लाइक। डीट्रॉनिक्स का कुछ प्रोडक्ट ले रहा हूँ मैं अभी, अनबॉक्सिंग एंड साउंड टेस्ट करेंगे, तो वो मैं लेने के बाद ही बताऊंगा कौन सा है। तो भाई साउंड टेस्ट पे जाने से पहले थोड़ी सी आपको लुक्स दिखा देता हूँ। Zebronics 900 कुछ ऐसा दिखता है, 2.1 है। एंड यार ये तो सेम ही डिज़ाइन लगे हुए हैं, इन्होंने पता नहीं क्या ही कर रखा है, डिज़ाइन पे कोई R&D नहीं कर रहे। लेकिन जो भी है, चलो प्रोडक्ट तो अच्छा है। और प्रोडक्ट अच्छा नहीं भाई, बहुत ही अच्छा है। ये वाला प्रोडक्ट भी बहुत अच्छा है, क्या ही बोले यार। ये भाई मैं इसको ना 10 मिनट से ज़्यादा इंजॉय नहीं कर पाता। 4-5 की वॉल्यूम भी हो जाए ना तो ऐसा हो जाता है कमरे में, अरे भाई क्या भूकंप आ गया, क्या हो गया। एंड ये भाई लॉन्ग टाइम यूज करते रहो। मैंने इस पे लगातार 2 मूवीज देखी हैं, लेकिन भाई सर दर्द का नामो निशान नहीं आया। पर ये तो भाई मेरा सर पकड़वा देता है। बहुत मतलब खतरनाक प्रोडक्ट है। जिनको यूं चाहिए ना कि हाँ भाई लोअर बेस और अपर बेस दोनों का मिक्स कॉम्बो चाहिए, वो तो भाई इसके मतलब इसको खरीद लो बिना सोचे समझे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, ये हम पहले टेस्ट करेंगे गोवो 970 में। वूफर वहां पर है, साउंड बार सामने है, सराउंड स्पीकर साइड में रखे हैं, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। तो अब पहला गाना चलाते हैं। शैतान बुरे जने समझा था पैगाम कैसे जोड़ा मैंने इन्हें हैरान काम करा मैंने पता पूरा मैदान के कानूनी करे काम बोले जयराम लागे रुक जाने कद मिलना ही नहीं कच्चे पक्के राह ते तेरे ते यकीन बड़ा पर मिलिया नहीं सच्ची ओ स्वाद मैनू फेर माए मिलिया भी तेरे नाल प्यार माए तू ही मेरा टॉप पे बत्ती तेरी टॉप पे सिस्टम छोड़ के जो गए मुझे आई विल मिस देम दो भाई साहब इतना इंजॉयबल साउंड है ना इसका। बेस सर में दर्द नहीं कर रही, साउंड सर में दर्द नहीं कर रही। अब लास्ट गाना प्ले करेंगे गोवो 970 में मैक्स वॉल्यूम पर। और गाने का नाम पढ़ लीजिए आप एक बारी, मैक्स वॉल्यूम है। तो क्लैरिटी तो भाई एक नंबर। मेरे को सबसे बेस्ट पार्ट लगता है ये ना, अपने कानों को नहीं खाता। मेरे को ना यही साउंड बार ऐसे मतलब ऐसी साउंड चाहिए होती है जो कानों को नहीं खाते। और आपको अब एक चीज और दिखाता हूँ। जैसे काफी लोगों को लगता है गोवो 970 एक नॉर्मल 5.1 है, ठीक है, लेकिन भाई Zebronics के 5.1 कुछ नहीं है इसके आगे। तो आपको मैं 5.1 टेस्ट करके दिखाता हूँ। Left channel. Center channel. Right channel. Right surround channel. Left surround channel. तो प्ले करते हैं, वॉल्यूम मैक्स है। ये गिव अवे की एंटर करने की तारीख है, लास्ट तारीख है 26 तारीख, ठीक है। तो भाई जाके इंस्टाग्राम पे एक पोस्ट है, उस पर जाके रूल्स लिखे हुए, वहाँ जाके
गिव अवे में एंटर कर लो, फॉलो करना है, ठीक है, कमेंट और अपनी स्टोरी पे शेयर करना है, या स्टोरी पे नहीं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो, तो वहीं पे किसी को भी उठा के विनर बना दूंगा। तो चलो भाई जेब्रोनिक्स 900 पे चलते हैं। तो भाई हमने जेब्रोनिक्स 900 मॉन्स्टर को कनेक्ट कर लिया भाई, और अपने बजट में बेस मॉन्स्टर है, बट मेरे टेस्ट के हिसाब से यार बहुत ज़्यादा लाउड है, बहुत ज़्यादा बेस है और मेरे सर में दर्द हो जाता है। तो भाई पहला गाना प्ले करते हैं। आज तुम्हारे भाई अपने कानों को कवर करके बजाएगा इसमें गाने, तो वॉल्यूम आज करेंगे हम। कैसे छोड़ा मैंने इन्हें हैरान, गुरुग्राम करा मैंने पहना पूरा मैदान, गैर कानूनी करे काम बोले आए नहीं कच्चे पक्के राहां ते, मेरे ते यकीन बड़ा पर हुंदा नहीं ओ सावां ते, नाल प्यार माए तू ही मेरा रब बनी, तू ही मेरा यार माए तू ही सब कुछ। साउंड बार के साउंड टेस्ट करने के लिए मैंने ईयरफोन पहन लिए, वरना तो भाई ये कानों में मतलब कान खाता नहीं है लेकिन बहुत ज़्यादा लाउड है यार, सुननी मतलब अपने कानों को भी बचाना है यार। तो भाई जो भी बंदा लेगा इसको 3-4 वॉल्यूम से ऊपर मत सुनना, वरना भाई हो सकता है तुम बहरे हो जाओ टाइम से पहले। तो वॉल्यूम है 22 और आपको अब पता लग रहा होगा हैंड टू हैंड, तो मेरे को बेस थोड़ी कम चल जाएगी लेकिन साउंड क्लैरिटी में मेरे को चाहिए पूरी। तो वॉल्यूम करते हैं मैक्स, तो आपको ज़्यादा आइडिया लगेगा। तो इसकी मैक्स वॉल्यूम जाती है 32 और आपको अब मस्त आइडिया लगेगा कि कितना लाउड है कितना लाउड नहीं है। तो आपने सुना होगा कि भाई क्या दमदार चीज़ है, और मैंने भाई ईयरफोन पहन रखे हैं तब जाके मेरे कान बच गए हैं। अगर मैंने ईयरफोन ना पहनता ना मैं, तो ये हो सकता है मेरे कानों की बैंड बजा दे बहुत गंदे तरीके से। लव यू वोट, तुमने मेरे कान बचा लिए भाई, भेजा खराब कर दिया इसने। मतलब इतना खतरनाक है, इतनी ज़्यादा लाउडनेस, इतनी ज़्यादा बेस। मेरे को तो ये समझ नहीं आता भाई, अगर भाई तुम्हारा हॉल 20x20 या फिर कुछ है ना तो ही खरीदना इसे। 10x10 12x12 रूम के लिए भाई गलती से मत खरीद लेना इसे, बस मेरा तो यही बोलना है। 5.1 खरीदना है, 10x10 के लिए भी खरीद सकते हो भाई उसको। इतनी प्यारी साउंड है इसके अंदर, एक नंबर साउंड। बड़े बड़े हॉल के लिए भी काम कर देगा ये। 20x20 मैक्स, ठीक है। और नहीं यार 20x25 भी चल जाएगा। गोवा 970 इसको टेस्ट कर चुका हूँ मैं। ओके, कंक्लूजन। ओ तो भाई रिजल्ट क्या है, रिजल्ट कर लेते हैं बात फिर। तो गाइस साउंड टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। तो अब आप मेरे को कमेंट में बताना आपको कौन सा अच्छा लगा। इसकी बेस +5 पे करने के बाद तो भाई भौकाल मचा देती है, नहीं सुन पाओगे भाई, ठीक है। 12x12 12x13 के कमरे हैं तब भी नहीं सुन पाओगे। और ये इसमें गोवो 970 में इतनी प्यारी बेस है, ठीक है। जैसे वो पीछे रखा है गोवो 950, उसमें यार बेस थोड़ी कम थी, लेकिन इसमें बेस ओके रिपोर्ट कर दिया। 6.5 इंच के वूफर के हिसाब से काफ़ी अच्छी बेस है। एंड इसमें 8 इंच का वूफर मिलता है। एंड डिज़ाइन वाइज तो जेब्रॉनिक्स को मैं मतलब पॉइंट्स दूंगा। और ये अच्छा डिज़ाइन है, गेमिंग डिज़ाइन है, ये भी गेमिंग डिज़ाइन है। लेकिन इसमें सिर्फ एक ही कलर की लाइट जलती है, इसमें प्रॉपर RGB लाइट है यहाँ पर, डिफरेंट कलर की, और म्यूज़िक पे भी रिएक्ट करती है। वूफर के डिज़ाइन में किसको पॉइंट्स मिलेंगे भाई, जेब्रॉनिक्स। कनेक्टिविटी में वैसे दोनों सेम है, लेकिन ये वायर्ड सब वूफर है, ये वायरलेस है, तो यहाँ पे भी जेब्रॉनिक्स जीतता है। साउंड क्वालिटी
मैं भाई गोवो 970, एक तो भाई इसका जो 5.1 है ना भाई, एक नंबर। मैं तुम्हें भाई खुद गारंटी दे रहा हूँ कि तुम इसको ना 25,000 के साउंड बार के साथ भी कंपेयर करोगे ना, ये भाई उसको पानी पिला देगा बहुत प्यार से। और 2.1 के हिसाब से बात करें अगर 5.1 और आपको भाई बहुत ही तगड़ी बेस पसंद है तो भाई ये तो साउंड बार्स के लिए ना बहुत बुरा सपना है। जितने भी हैं भाई, जितने भी अंडर 20,000 है उन सबको प्यार से पकड़ के रगड़ के धो देगा। तो इतना तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, वरना तो भाई ये दोनों 100% रिकमेंडेड है। एंड हीरा 4 मिनी भाई कुछ नहीं है इन दोनों के सामने, वो भाई फालतू की चीज है मेरे हिसाब से। तो जहां तक मुझे लगा छतें तोड़ दूंगा वो कर दूंगा। ये सिर्फ एक 8 इंच का सब वूफर है, ठीक है, सिर्फ एक। और ये ऐसा हो जाता ना, मेरे को भाई मेरे पड़ोसी बोलते हैं, कहते हैं भाई बंद कर यार इसे तू। मतलब तुम सोच सकते हो, वो पसंद है, गो विद गो 970। एक बात बता रहा हूँ, जैसे 5.1 लेके आप उसको 2.1 बना सकते हैं, लेकिन 2.1 को कभी 5.1 नहीं बना सकते। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो भाई वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आपको क्या करना है भाई, अपने बस भाई के चैनल को सपोर्ट दिखाना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कर दिया करो एंड इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।